फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मल्टीटेक इंस्टीट्यूट। मैं माही गिल मल्टीटेक इंस्टीट्यूट से आज आप सबको लेकर आई हूँ हमारे एंड्रॉयड मोबाइल की बेसिक की क्लास में, जो कि ऑलमोस्ट हमारा बैच जो है वो फिनिश होने वाला है। इससे नेक्स्ट जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो ट्रेसिंग सेशन पे जाएंगे। तो जानते हैं हम हमारे आकाश सर से कि कैसा एक्सपीरियंस रहा उनका इस बैच के साथ, और स्टूडेंट ने अभी तक बेसिक में उनसे क्या क्या सीखा और इसके आगे की जर्नी वो किस तरीके से और कैसे स्टार्ट करेंगे। कैसे हैं आप? मैम अच्छा हूँ मैम। तो इस क्लास में अभी मैम बेसिक की क्लासेस में कुछ स्टूडेंट्स की क्लासेस ख़त्म हो गई हैं, जो कि अब आगे जाके ट्रेसिंग में जाने वाले हैं। ओके। तो आप इनसे फीडबैक ले सकते हैं कि किस तरीके से इसमें बेसिक के अंदर क्या क्या चीज़ें सीखी इन्होंने, क्या क्या काम किए। कुछ फ्रेशर्स थे, कुछ मोबाइल का काम करते थे पहले से, तो बेसिक के अंदर कुछ क्या अपडेट उनको मिला वो आप बिल्कुल बिल्कुल श्योर सर। तो आइए जानते हैं जी स्टूडेंट से जी उनका फीडबैक वो बेटर बिल्कुल तरीके से दे पाएंगे। नमस्कार सर, कैसे हेलो। हैं आप? ठीक मैम। क्या नाम है सर मैम आपका? मेरा नाम दीपचंद है। ठीक है दीपचंद जी, कहाँ से बिलोंग करते मैम हैं मैं आप? अलवर राजस्थान से बिलोंग करता हूँ। ठीक है, अलवर राजस्थान से। जी सर मैम। मल्टीटेक इंस्टीट्यूट के बारे में आपको कैसे पता मैं चला? मल्टीटेक इंस्टीट्यूट के बारे में मुझे अपने यूट्यूब से, अपने क्रोम गूगल से भी मुझे पता लगा था मैम। ठीक है, तो सर जी। कैसा एक्सपीरियंस रहा? होता है ना सोशल मीडिया पे हम जो जी। देखते हैं बिल्कुल एज इट इज एटमोसफेयर नहीं मिलता है बिल्कुल यहाँ मैम, पर। बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा मैम। क्या जी। क्या सीखा सर आपने मैम यहाँ मैंने पे? पूरा अपना आईसी रिवॉल, अपना कनेक्टर है, जैक, डिस्प्ले, ये ईटीसी सारा ज़्यादातर मैं सब कुछ सीख चुका हूँ अपने बेसिक में। ठीक है ठीक जी है मैम। सर। तो कुछ मोबाइल रिपेयर किया आपने खुद से अभी जी हाँ तक? मैम। कौन कौन सा मोबाइल और किस मैम किस कंपनी का? मैम मैंने अपना एंड्रॉयड, अपने एंड्रॉयड में, आईफोन तो बिका नहीं, आईफोन का सर हमें भी सिखवाएंगे सर। तो एंड्रॉयड कर लिया हमने, कीपैड का कर चुका मैं। एंड्रॉइड में क्या प्रॉब्लम थी जो आपने सॉल्व करी एंड्रॉयड में सर? जैसे कि मैं बैटरी की फॉल्ट चेक करना, डेड मोबाइल है, आईसी की पहचान, कैपेसिटर शॉर्ट है या फिर ऐसी चीज़ें, कुछ बेसिक चीज़ें सारी हमने चेक की। तो ओवरऑल आपका बहुत अच्छा खासा यस मैम। एक्सपीरियंस गया। तो आप कितने कॉन्फिडेंट हो सेल्फ में कि आपको लगता है यहाँ से जाने के बाद आप अच्छे से अपनी शॉप खोल के इजीली रिपेयर 100% कर मैम। सकते? ओके। तो जी मैम। आकाश सर के पढ़ाने का तरीका बताइए बहुत ही क्या? अच्छा, बहुत ही अच्छी तरह समझाते हैं मुझे, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बताई सर ने। सर बहुत अच्छा पढ़ाते, मतलब ये है, बहुत ही बढ़िया। तो एक बार जोरदार ताड़ियां हो जाए हमारे आकाश सर के लिए। नमस्कार सर, कैसे हो आप? मैं ठीक हूँ। आपका शुभ नाम? अखिलेश कुमार, ठीक है अखिलेश जी, कहाँ से बिलोंग करते हैं? बिहार छपरा से बिलोंग करता हूँ। बिहार छपरा से बिलोंग करते हैं। तो सर मेरा आपसे ये सवाल रहेगा कि जैसे कि आप मोबाइल का कोर्स कर रहे हैं हमारे मल्टीटेक इंस्टीट्यूट से, इससे पहले सर आपको कुछ इस चीज़ में नॉलेज थी? इससे आप क्या पहले हम करते थे? दुकान पे काम करते थे। मोबाइल की? हाँ, मोबाइल की दुकान पर काम करते थे। थोड़ा बहुत मतलब डिस्प्ले विस्प्ले लगा कर चेंज कर देते थे, माइक को चेंज, जे को चेंज भी कर देते थे थोड़ा बहुत, बस इतना ही। तो सर आप तो ऑलरेडी उस शॉप पे काम कर रहे थे, तो आप ऑलरेडी जहाँ पे आप काम कर रहे होते तो वहीं से भी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। तो मल्टीटेक इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया फिर सर आपने? मतलब वहाँ पर ना वैसे नहीं था कि जैसे काम हम कुछ काम उनके बारे में बताया जा रहा था, इसीलिए मैं सोचा कि कहीं काम हम देखूँ यूट्यूब पर। मेरे भैया पता किए, रहते थे दिल्ली में काम करते, तो वो पता किए मल्टी इंस्टीट्यूट के बारे में। ठीक है। तो ओवरऑल कैसा एक्सपीरियंस रहा सर आपका बहुत इंस्टीट्यूट के अच्छा रहा साथ? एक्सपीरियंस। जैसे जिस उम्मीद के साथ आप आए थे कि मैं ये चीज़ें सीखूंगा, अपने आप को अपग्रेड करूंगा, तो उस हिसाब से मल्टीटेक इंस्टीट्यूट आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा सर? जी मैम। ओके ओके, थैंक यू सो मच सर। नमस्कार सर, कैसे हैं आप? ठीक है। आपका शुभ नाम? अविनाश कुमार, ठीक है अविनाश जी, कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? समस्तीपुर बिहार। समस्तीपुर बिहार से बिलोंग करते हैं। तो बताइए सर, इस फील्ड में कुछ जानते थे या बिल्कुल एडवांस में, मतलब एज अ फ्रेशर ज्वाइन किया आपने? इससे फ्रेशर ज्वाइन एज अ फ्रेशर ज्वाइन किया। तो सर इससे पहले क्या करते थे आप? इससे पहले तो कोई और काम करते थे, क्या काम करते थे सर? इसी का फील्ड में काम करते थे। एसी की फील्ड में करते थे। तो सर एसी की फील्ड में तो ऑलरेडी बहुत अच्छा खासा स्कोप है, मोबाइल में कैसे मोड होने के लिए सोचा सर आपने? उससे थोड़ा इसमें बेहतर है। इसमें बेहतर है ज़्यादा? तो आपकी तो एकदम फील्ड ही चेंज होगी, तो कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुई सर आपको सीखने में? नहीं, कोई परेशानी नहीं। ठीक है, क्या क्या सीखा आपने अभी तक सर यहाँ पे? अभी तक तो बेसिक में जो भी आया वो अच्छा कर रहे हैं सर, से अच्छा एक्सपीरियंस है। कुछ मोबाइल वगैरह रिपेयर किए हैं अभी तक आप कुछ? जी किया है, छोटा मोटा काम जो बेसिक में जो होता है वो करते हैं। ठीक है, कौन सा मोबाइल रिपेयर किया और क्या फॉल्ट था उसमें? बैटरी का ही प्रॉब्लम था। बैटरी का Short प्रॉब्लम होता था? था मोबाइल। तो बैटरी का तो ये होता है ना, सिंपली बैटरी चेंज कर देनी होती है उसकी नहीं, हेल्थ चेक करके। क्या होता है बताइए? वो शॉर्टिंग का प्रॉब्लम था, ठीक है, उसका प्रॉब्लम सॉल्व किया। शॉर्टिंग का पहले प्रॉब्लम सॉल्व किया, प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद उसी बैटरी को आपने उसको फिट कर दिया फिर? ओके, दैट्स ग्रेट। तो बहुत अच्छी बात है ये कि स्टूडेंट्स देखिए जो अनदर फील्ड से भी हमारे पास आए हुए हैं, वो भी इस फील्ड को बहुत अच्छे से एक्सेप्टेबल हैं, ठीक है, और बहुत अच्छे से सीख रहे हैं और कॉन्फिडेंटली जो है वो ऑलमोस्ट हमारे काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जो अपने हार्डवेयर सेशन को कंप्लीट करने के बाद जो भी इसमें चीज़ें होती हैं उस प्रॉब्लम को वो सॉल्व भी कर रहे हैं। तो सर आकाश सर के पढ़ाने का तरीका कैसा है? अच्छा, तो एक बार ज़ोरदार ताड़ियाँ हो जाए हमारे आकाश सर के लिए। नमस्कार सर, कैसे हो आप? मैं ठीक हूँ। आपका शुभ नाम? उत्पन्न नारायण चारू। ठीक है उत्पन्न जी, कहाँ से बिलोंग करते हैं मैं आप? बिहार पटना से हूँ। बिहार पटना से। तो जी। क्या क्या सीखा आपने मल्टीटेक इंस्टीट्यूट में? सर शेयर कीजिए अपना एक्सपीरियंस। मैंने सीखा कि जंपर कैसे लगाया जाता है, कंपोनेंट कैसे निकाला और लगाया जाता है, और किस तरह लगाया जाता है, और सफाई से कैसे किया जाता है।
ठीक है, तो आगे कॉन्फिडेंट है कि जैसे कोई अगर कोई प्रॉब्लम आती है कि इसका ग्लास चेंज करना है, डिस्प्ले चेंज करनी, माइक में प्रॉब्लम है, बैटरी की हेल्थ जो है वो सही नहीं है, जल्दी बैकअप नहीं हो पा रहा है, जल्दी से बैटरी ख़त्म हो रही है, उसको सॉल्व कर पाओगे सर आप? जी मैं कर पाऊँगा। ठीक है, तो बताइए हमारे आकाश सर ने किस तरीके से क्लासेस दी और किस तरीके से पढ़ाया आपको? आकाश सर ने हमें अच्छी तरह से बताया, जो प्रॉब्लम है उसको भी सॉल्व कराया, मैं उससे खुश हूँ। ओके, दैट्स ग्रेट। तो एक बार ज़ोरदार तालियां हो जाए हमारे आकाश सर के लिए। थैंक यू। नमस्कार सर, कैसे हो आप? हाँ ठीक है। आपका शुभ नाम? दिलीप कुमार सिंह। ठीक है, दिलीप कुमार जी, आप इससे पहले क्या करते थे? मैं एक सर्विसमैन हूँ। फिर मोबाइल का कोर्स सर कैसे थॉट आया माइंड में कि मुझे मोबाइल का कोर्स करना है? मैं यूट्यूब में आप लोग का ये वीडियो दिखा था इसलिए आया। ओके, दैट्स ग्रेट। तो सर ओवरऑल कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका मल्टीटेक अच्छा रहा, इंस्टीट्यूट बहुत के साथ? बढ़िया। क्या क्या सीखा आपने सर यहाँ पे? कंपोनेंट निकालना, असेंबल करना, दिए असेंबल करना, और फिर जंपर लगाना, फिर आइडेंटिफिकेशन करना। तो ओवरऑल कैसा एक्सपीरियंस रहा हमारे आकाश सर के पढ़ाने का आकाश तरीका साहब तो कैसा? बहुत बढ़िया है। बहुत बढ़िया सर। हाँ। ऐसा तो नहीं है रिपीटेडली आप पूछते हो तो इरिटेट होते बोलते नहीं एक बार सिखा दिया नहीं, ठीक है नहीं। बाकी नेक्स्ट कल पूछ लेना, ऐसा कुछ तो नहीं है सर? नहीं नहीं, बहुत बढ़िया आदमी है। रिपीटेडली जितनी बार भी पूछते हो उतनी बार आपको ये ना, अच्छे से बहुत। ब्रीफ करते हैं ना? हमेशा। तो दैट्स ग्रेट। तो ये एक अच्छे टेक्नीशियन की पहचान होती है कि जब तक उनके स्टूडेंट कॉन्फिडेंट नहीं हो जाते वो अच्छे से सीख नहीं पाते, क्योंकि देखो सबकी जो है आईक्यू लेवल सबका अलग अलग होता है, कुछ फास्ट लर्नर होते हैं, कुछ स्लो लर्नर होते हैं, और ये तो वैसे भी टेक्निकल फील्ड है, इसमें जितनी भी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बिल्डअप होगा। बाकी कभी भी आपको कोई भी डाउट होता है तो उसके लिए लाइफ टाइम मल्टीटेक इंस्टीट्यूट आपको सपोर्ट करता है यहाँ से जाने के बाद भी। व्हाट्सएप ग्रुप में आपको एक लिंक शेयर किया जाता है जिसमें हमारे ओल्ड टेक्नीशियन स्टूडेंट्स और हमारे जितने भी टीचर्स हैं वो सारे आपसे कोऑर्डिनेट करके आपको लाइफ टाइम सपोर्ट करते हैं। तो थैंक यू सो मच, नाइस यू सर। थैंक यू। नमस्कार सर, कैसे हो आप? ठीक हूँ मैम। आपका शुभ नाम? सोनू कुमार, ठीक है, सोनू जी कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? लुधियाना पंजाब से मैम। लुधियाना पंजाब से? अरे वाह, Yes, ये तो ma'am. मेरे ही शहर से। पंजाबी आਉਂਦੀ ਆ? यस मैम। ओके, पंजाबी ਚ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ, बस ठीक है मैम। ਘਰੇ ਸਭ ਵਧੀਆ? सारे जी, ਪੰਜਾਬ ਚ ਤੇ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸੋਚਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਦਾ ਕੋਰਸ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ? ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਜਾਓ। क्योंकि मेरे बड़े भरा है ना मोबाइल पे पैर तो बढ़िया इनकम होती है। ਠੀਕ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ हाँ ਬਿਜ਼ਨਸ जी ਹੈ? हाँ जी। ਓਕੇ, ਦੈਟਸ ਗ੍ਰੇਟ। ਤੇ ਜਦ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਕੋਰਸ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ma'am। ਫਿਰ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਕਿਉਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ? हम इंस्टीट्यूट इसलिए ज्वाइन किया जे मैं आईसी लेवल का काम सीख सकता हूँ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਦਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨੇ, ਆਈਸੀ ਲੈਵਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਡੈਡ ਫੋਨ ਤੇ ਕੰਮ ਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ। ਆਉਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਹੈ ਨਾ? जी हाँ जी। ਓਕੇ ਦੈਟਸ ਗ੍ਰੇਟ। ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਿੰਨੀ ਨੌਲੇਜ ਹੈਗੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰਨਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। यस ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਓਵਰਆਲ ਮਲਟੀਟੈਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੇ मैम ਨਾਲ? बहुत बढ़िया है। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ। ਆਕਾਸ਼ ਸਰ ਦੇ ਪੜਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਕਿਵੇਂ ਦਾ? बहुत बढ़िया मैडम। ਇੰਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਸ ਹੱਸੀ ਮਜ਼ਾਕ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਪੜਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ। ਪੜਾਉਂਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆ? बढ़िया पढ़ाते हैं। ਵਧੀਆ ਪੜਾਉਂਦੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਹਾਂ। ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਉਮੀਦ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮਲਟੀਟੈਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਏ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਛੱਡ ਕੇ, ਤੇ ਉਹ ਉਮੀਦਾਂ ਤੇ ਮਲਟੀਟੈਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ खड़ा उतरा ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। यस मैम। ओके दैट्स ग्रेट, थैंक यू सो मच। थैंक यू मैम। नमस्कार सर, कैसे हो आप? नमस्कार मैम, मैं ठीक हूँ। ठीक है सर, तो बताइए आपका शुभ नाम? मेरा नाम दीपक मिश्रा है मैम, मैं दिल्ली से हूँ, नजफगढ़ में रोशनपुर। आप लोकल दिल्ली से ही हो, तो आपसे सबसे पहला मेरा क्वेश्चन रहेगा कि मल्टीटेक क्यों ज्वाइन किया? बहुत सारे इंस्टीट्यूट है यहाँ पे, तो और ऐसा तो है नहीं कि आपने स्क्रॉल नहीं किया होगा। नहीं मैम, मैंने काफ़ी स्क्रॉल करा, मैंने काफ़ी सर्च करे, मैंने कई जगह विजिट भी करा, बट मैं कंफर्टेबल नहीं हो पाया एंड वहाँ पे काफ़ी क्राउड था, तो शायद ही हम क्राउड में कोई अच्छी चीज़ें हम कैच अप कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे आने के बाद जो मेरा एक्सपीरियंस रहा वो बहुत बेस्ट रहा। हमारे आकाश सर हैं, बहुत अच्छी चीज़ें से मतलब बताते हैं, वो हर एक चीज़ बारीकी से एक्सप्लेन करना, उनका तरीका काफ़ी अच्छा होता है एक्सप्लेन करने का, मतलब बहुत बेस्ट है वो बताने और तो सिखाने इससे के पहले मामले आप क्या करते थे सर? में। मैम मैं इससे पहले मैं जॉब करता था। किस चीज़ की? ग्राफिक डिज़ाइनिंग का जॉब है मेरा। ओके दैट्स वॉलपेपर्स ग्रेट। का। वॉलपेपर्स का हाँ जी। ऑलरेडी है, तो उसका भी काफ़ी अच्छा खासा स्कोप है। तो मल्टीटेक इंस्टीट्यूट से आपने मोबाइल का कोर्स ही क्यों करना चाहा सर? जी मैम, वो जॉब है और मैं यहाँ पे खुद का बिजनेस स्टार्टअप करना चाहता हूँ। लाइक यहाँ से मैं कोर्स कंप्लीट करने के बाद मेरा ड्रीम है कि मैं अपनी खुद की शॉप ओपन करूँगा। दैट्स ग्रेट, नाइस थॉट। तो सर अभी तक आप कितने कॉन्फिडेंट हुए जिस उम्मीद के साथ आप यहाँ पे आए थे कि आप यहाँ से सीखने के बाद अपना बिजनेस मैम सेटअप करेंगे? वैसे तो मैंने स्क्रॉल करा ही था, लाइक मेरा कोई सोचा भी नहीं था कि मैं ऐसे फील्ड में जाऊँगा, बट मेरा मन हुआ और मैंने विजिट करा। यहाँ पे आने के बाद मैं 100% श्योर हो गया हूँ कि मुझे मोबाइल के फील्ड में ही जाना है, एडवांस की great. क्लासेस करनी है और यहाँ पे काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है अर्निंग करने की, तो वो मैं कैचअप करना चाहता हूँ। ओके दैट्स यार, तो एक बार जोरदार ताड़ियां हो जाए सर के लिए। थैंक यू सो मच सर। नमस्कार सर, कैसे हैं आप? मैं बहुत बढ़िया, आप कैसे हो? मैं भी बढ़िया सर। आपका शुभ नाम? मेरा नाम गुरदीप सिंह। ठीक है, गुरदीप सिंह जी कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? मैम लोकली हूँ दिल्ली से, हार्डली 5 किलोमीटर्स। ओके दैट्स ग्रेट। तो जी। इससे पहले क्या करते थे सर आप? इससे पहले मैं एक कॉल सेंटर है FIS गुड़गांव में, वहाँ पे वॉइस एंड एक्शन ट्रेनर हूँ। ओके, वॉइस एंड एक्सेट्रा, मतलब
उन जैसे जो भी स्टूडेंट्स वगैरह कॉलिंग कर रहे हैं तो उनके हेड थे आप, उनको कॉलिंग किस तरीके से करनी है, जी। बात किस तरीके से करनी है, ब्रीफ कैसे करना है अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, उसकी ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाते जी थे आप। प्रोडक्ट ट्रेनिंग के बाद वो लोग मेरे पास आते थे, वॉइस नेक्सन समझाने के बाद 1 महीना नेस्टिंग भी मेरे पास ही रहते थे, फिर वो फ्लोर पे थ्रू होते थे। ओके, दैट्स ग्रेट। तो सर आप तो ऑलरेडी बहुत अच्छे खासे प्रोफेशन से थे, तो अचानक से मोबाइल रिपेयरिंग करने का थॉट कैसे आया माइंड में? अपना बिजनेस के लिए, बिकॉज जॉब में एक लेवल के बाद आपकी ग्रोथ नहीं होती है। Exactly, उसके sir. बाद आप ग्रोथ डिमांड करते हो तो कंपनी से आपको निकाल दिया जाता है, तो Point. अपने जॉब में ऐसा कुछ नहीं होता है। बिल्कुल बिल्कुल, अपने बिजनेस का ये है कि हम जितना चाहे उसमें अच्छे से प्रैक्टिस करें, एफर्ट्स डालें, इन्वेस्टमेंट करें तो वो ग्रो होता जाता है। और बिल्कुल। मोबाइल का तो वैसे आजकल बहुत स्कोप है, चाहे वो स्टूडेंट्स हों या फिर घर पे क्यों ना हो, सब लोग मोबाइल सबके लिए एक बहुत मैंडेटरी भी हो गया है और एक अच्छा मतलब हेल्पिंग हो गया कन्वर्सेशन के लिए एक टूल कि हाँ भाई हम लोग आपस में एक दूसरे से बात कर सकते हैं। स्टडी के लिए स्टूडेंट्स को बहुत हेल्प हो रही है मोबाइल से, तो इन फ्यूचर मोबाइल का ऐसा स्कोप है कि कभी ख़त्म होने वाला नहीं, तो ये एक बहुत अच्छा थॉट है। तो सर मेरा आपसे ये सवाल रहेगा कि जैसे मल्टीटेक इंस्टीट्यूट में आके आप कोर्स ज्वाइन करके सीख रहे हो हमारे से, ऑलमोस्ट आपका हार्डवेयर का सेशन भी कंप्लीट होने वाला है, तो सर यहाँ पे जो आपके कोर्स से रिलेटेड जो भी मशीन्स वगैरह होती है ये सारी आपको इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करवा रहे हैं अच्छे से, या खुद से आपकी कॉल होती है कि आप अरेंज करोगे? नहीं, सारे इक्विपमेंट्स भी, टूल्स भी एंड सेल फोन्स भी जो रियल लाइफ एग्जांपल्स हमें चाहिए सीखने के लिए, वो सब सर प्रोवाइड करके देते हैं। और कोई लाइक ऐसा टास्क आता है जो सर को लगता है लाइक मेरे लिए पर्टिकुलर, अगर उनको कॉन्फिडेंट है कि मैं कर लूँगा तो वो खुद से कहते हैं। इवन सम टाइम मेरे को खुद नहीं पता होता है कि मैं कर लूँगा, बट सर को मेरे पे कॉन्फिडेंस होता है, तो ये आप चेंज करो, ये आप आपको fix हैंड करो। ओवर कर देते हैं वो मोबाइल कि आप इसको खुद से रिपेयर करो, जी। ये सीखो और वो सीखो। जी, तो दैट्स उससे ग्रेट। कॉन्फिडेंस काफी बूस्ट होता बिल्कुल। है। तो आकाश सर के पढ़ाने का तरीका कैसा है सर? बहुत ही बढ़िया, बहुत शानदार। कितने मार्क्स देंगे 100 में से सर को? 200। अरे वाह, दैट्स ग्रेट। तो एक बार जोरदार तालियां हो जाएंगी। थैंक यू सो मच सर। तो जैसा कि आप सबने देखा कि ओवरऑल हमारी जो मोबाइल की बेसिक की क्लास थी, स्टूडेंट्स का बहुत अच्छा फीडबैक रहा है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है उनका सर के साथ। तो ये सबसे अच्छी एक टेक्नीशियन टीचर की पहचान होती है कि जैसे स्टूडेंट्स उनके पास सीख रहे हैं, सबसे लास्ट में जो स्टूडेंट्स ने फीडबैक दिया कि मुझे नहीं पता होता मैं ये चीज़ सॉल्व कर पाऊंगा, बट सर को कॉन्फिडेंट होता है तो मुझे मोबाइल वगैरह हैंड ओवर करते हैं और बोलते हैं कि आप इसको रिपेयर करो। तो ये जो एक टीचर स्टूडेंट का बॉन्ड होता है ना, ये बहुत अच्छा बॉन्ड होता है। इसी से ही जो स्टूडेंट है वो अच्छे से सीख भी पाते हैं, काम में उनका मन भी लगता है, जो उन्होंने डिसीजन लिया उसको एक्सेप्टेबल वो इजीली सॉल्व भी करते हैं। तो बाकी आकाश सर बताइए आपका इस वाले बैच के साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा सर? बहुत अच्छा रहा। इस बैच में कुछ बच्चे थे, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था स्टार्टिंग में, लेकिन अब क्या है कि भाई अभी भी दिक्कत परेशानी आती है तो तुरंत पूछ लेते हैं, लेकिन अब वह जितने चीज़ पढ़ाई गई है उनको बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल क्योंकि सर। अब वो ट्रेसिंग में जाने लायक हो चुके हैं मेरे हिसाब से और उनके हिसाब से, क्योंकि जैसे उससे होता है ना कि मैंने इस स्टूडेंट को पढ़ा दिया, अब ये नेक्स्ट एग्जाम दे पाएगा। मैम पढ़ाना इम्पोर्टेंट नहीं है कि इम्पोर्टेंट ये है उसको आ रहा है या नहीं आ रहा है। बिल्कुल बिल्कुल सर। अब पढ़ाते हैं, कई बार एक बार समझ नहीं आता, 2 बार समझ नहीं आता, तीसरी बार कुछ तरीका भी हमें चेंज करके समझाना पड़ता है। तो बिल्कुल कुछ सर। स्टूडेंट हैं जिनको जल्दी समझ में आ जाता है, कुछ को लेट आता है, लेट आता है समझ में। इसलिए बिल्कुल कई तरीके हमें चेंज कर करके स्टूडेंट को सिखाना पड़ता है, इसीलिए हमारे बच्चों का फीडबैक इस तरीके का मिलता है हमें। बिल्कुल बिल्कुल सर। तो जैसा कि आप सबने देखा कि हमारे रिव्यू वीडियो का ना यही मकसद होता है कि एटलीस्ट हम देखो एडमिशन्स हो गया, सारी चीज़ें होगी, बट हमें पता भी तो चले कि स्टूडेंट्स इंस्टीट्यूट के साथ कैसा एक्सपीरियंस है, क्या फील किया उन्होंने, कितना वो एक्सपीरियंस हो पाए हैं, कितना सीख पाए हैं। तो मेन हमारी रिव्यू वीडियो का यही मकसद होता है। तो आज की वीडियो हम अपनी यहीं पे समाप्त करते हैं। इसी तरीके से और रिव्यू वीडियोस के साथ, शॉर्ट वीडियोस के साथ मैं आपसे मिलती रहूँगी। तो अगर आप भी मल्टीटेक इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर बनना चाहते हैं एक अच्छे मोबाइल टेक्नीशियन और अपने भविष्य को उज्जवल बनाना चाहते हैं, तो फिर देर किस बात की, आज ही हमारे दिए गए नंबर पे संपर्क करके आप अपनी फ्री डेमो सेशंस को बुक कर सकते हैं, या फिर आप विजिट भी कर सकते हैं। मोस्ट वेलकम टू ऑल ऑफ यू। आप दिल्ली विजिट कर सकते हो हमारे पास, तिलक नगर मेट्रो स्टेशन गेट नंबर 3 की बैक साइड पे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। मल्टीटेक इंस्टीट्यूट नंबर 1 इंस्टीट्यूट, मल्टीटेक इंस्टीट्यूट नंबर 1 इंस्टीट्यूट, मल्टीटेक इंस्टीट्यूट नंबर 1 इंस्टीट्यूट।